Made in Bangladesh by Bangladesh for Bangladesh. সম্প্রতি চীনে সিনোফার্ম ও বাংলাদেশের ইনসেপ্টা ফার্মাসিউটিক্যালসের মধ্যে সিনোফার্মের উৎপাদিত টিকা বাংলাদেশ ফিল অ্যান্ড ফিনিশ করে বাজার করার একটি চুক্তি স্বাক্ষরিত হয়েছে। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। कैसे हैं सब दोस्त? आई होप आप सब ठीक होंगे, मजे में होंगे। मैं हूं सिचात और मैं हूं मोहम्मद नईम। तो नईम भाई, बांग्लादेश के लिए एक बड़ी खबर और बांग्लादेश से एक बड़ी खबर आ रही है। नईम भाई, एक टाइम था जब बांग्लादेश डिपेंडेंट था, मतलब इंडिया से। हमने देखा कि वैक्सीन की अगर बात करें तो इंडिया ने एक डोज दी, एक पहली खुराक आई थी लोगों के लिए बांग्लादेश में, और बाद में रोक दी इंडिया ने। और अब कुछ ये हुआ है कि बांग्लादेश ने वैक्सीन जो बनाई है, बांग्लादेश में जो वैक्सीन बनेगी वो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होगी। जबरदस्त, जो कि बांग्लादेश के लिए एक बहुत बड़े एजाज की बात है। और बांग्लादेश, अगर हम मेडिसिन फील्ड की बात करें तो फार्मास्यूटिकल जो फील्ड है बांग्लादेश की, नहीं भाई, बहुत बड़ी है। 97% आई थिंक वो मेडिसिन खुद बनाते हैं। बिल्कुल 97%, बिल्कुल गाइस, नहीं भाई ने बिल्कुल सही फिगर बताया। और सिर्फ 3% जो वैक्सीन है वो बांग्लादेश को इंपोर्ट करनी पड़ती है, बाकी जितनी भी वैक्सीन है वो बांग्लादेश खुद बनाता है और अपनी बनाई हुई वैक्सीन ही वहाँ पर इस्तेमाल होती है। और सबसे बड़ी न्यूज़ जो बांग्लादेश से आ रही है वो ये है कि अब बांग्लादेश जो है पूरी दुनिया को जो है वो COVID-19 की जो वैक्सीन है वो एक्सपोर्ट करेगा। जबरदस्त, बहुत बड़ी बात है। इसी हवाले से आज का पहले ये न्यूज़ देखते हैं और उसके बाद फिर इसके ऊपर बात करेंगे कि बांग्लादेश कैसे इसमें कामयाब हुआ और क्या हो रहा है, किसकी हेल्प से हो रहा है, साथ दूसरे कौन से कंट्रीज हैं जो बांग्लादेश के साथ चल रहे हैं इस प्रोजेक्ट में। और ये नहीं भाई, बहुत अच्छी बात है कि बांग्लादेश की मेड इन बांग्लादेश वैक्सीन जो है वो लोगों को वहाँ पर लगेगी भी और पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट भी होने जा रही है। बिल्कुल ऐसी है। तो पहले वीडियो देख लेते हैं गाइस, चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप दोस्त फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो बंधुरा, जो रे ऑलरेडी सब्सक्राइब करीता को अनेक अनेक धन्यवाद। चलो शुरू करा चाक। মেড ইন বাংলাদেশ বাই বাংলাদেশ ফর বাংলাদেশ। সম্প্রতি চীনে সিনোফার্ম ও বাংলাদেশের ইনসেপ্টা ফার্মাসিউটিক্যালসের মধ্যে সিনোফার্মের উৎপাদিত টিকা বাংলাদেশ ফিল অ্যান্ড ফিনিশ করে বাজার করার একটি চুক্তি স্বাক্ষরিত হয়েছে। এই চুক্তির অপর স্বাক্ষরকারী বাংলাদেশ সরকার। জানা গেছে আগামী 3 মাসের মধ্যে মাসে 50 লাখ ডোজ কোভিড ভ্যাকসিন উৎপাদিত হবে দেশেই। নিঃসন্দেহে এটা আশা জাগানিয়া তথ্য। আমাদের কর্তৃপক্ষ আশা প্রকাশ করেছেন একসময় হয়তো আমরা বাড়তি ভ্যাকসিন রপ্তানিও করতে পারব। তবে মনে রাখতে হবে যে এই আপাত স্বয়ংসম্পূর্ণতা কিন্তু আসলে অপরের উপর নির্ভরশীল। আমাদেরও প্রত্যাশা 2022 যদি কোনো দেশ কোভিডের তৃতীয় চতুর্থ বা পঞ্চম ঢেউয়ে আক্রান্ত হয় তখন তাদের পাশে দাঁড়াতে পারবো আমরা মেড ইন বাংলাদেশ ভ্যাকসিন নিয়ে। আজ ঋণের বোঝায় ডুবন্ত শ্রীলঙ্কাকে চাপা পড়া থেকে উদ্ধার করার মধ্য দিয়ে আন্তর্জাতিক অঙ্গনে আমরা যে নতুন পরিচিতি পেয়েছি সেই জায়গায় যদি আমরা ডলারের বদলে ভ্যাকসিন নিয়ে দাঁড়াতে পারি, নিঃসন্দেহে বিশ্বে আমাদের অবস্থান ও প্রভাব দুই বহুগুণে বেড়ে যাবে। পাশাপাশি আমাদের সাম্প্রতিক অভিজ্ঞতা থেকেও শিক্ষা নিতে হবে। আজ যে বন্ধুর ভরসায় আমরা ভ্যাকসিন উৎপাদনে যাচ্ছি, কাল যদি তার নিজ দেশে কোভিডের বড় একটা ধাক্কা এসে লাগে বা অন্য কোনো কারণে তাদের হাতে দেওয়ার মতো আর উদ্বৃত্ত ভ্যাকসিন না থাকে, সেক্ষেত্রে যাতে আমরা আবারও বিপদে না পড়ি সে বিষয়টাও বিবেচনায় রাখতে হবে। মনে রাখতে হবে সেরাম ইনস্টিটিউট যে হঠাৎ আমাদের ভ্যাকসিন সরবরাহ বন্ধ করে দিয়েছিল তার একটা বড় কারণ ভারতে করোনার বাড়াবাড়ি রকমের পর্যায়ে পৌঁছানো। অন্য আরেকটি কারণ ছিল সেরামকে ভ্যাকসিন তৈরি কাঁচামাল সরবরাহে মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রের বেঁকে বসাও। কাজেই আমাদের ভ্যাকসিন সক্ষমতা বাড়াতে হবে এবং ভ্যাকসিন উৎপাদনে সত্যি সত্যিই সক্ষম হওয়ার জায়গাটার জোর দিতে হবে। এটা খুব দুঃসাধ্য কিছু নয় বলে উল্লেখ করেন অনেকেই। যে সিনোফার্মের কাছ থেকে আমরা এখন ফিল অ্যান্ড ফিনিশ করার জন্য বাল্ক ভ্যাকসিন আমদানি করছি তাদের সঙ্গে টেকনোলজি ট্রান্সফারের বিষয়ে আলোচনা চালানো যেতে পারে। রাশিয়ানরা এদেশে তাদের স্পুটনিক 5 ভ্যাকসিনটি উৎপাদনের জন্য টেকনোলজি ট্রান্সফারে আগ্রহী, ভারতীয় তার একইভাবে এগিয়েছে। ভারতে এখন প্রতি বছর 8.5 কোটি ডোজ স্পুটনিক 5 স্থানীয়ভাবে উৎপাদিত হচ্ছে। এর বড় কারণ আমাদের বৃহৎ জনসংখ্যার দেশে বাল্ক ভ্যাকসিন সরবরাহ করার মতো উৎপাদন সক্ষমতা রুশদের নেই। গোপালগঞ্জের EDCL এর একটি বড় ভ্যাকসিন প্ল্যান্ট তৈরির কথা আমরা পত্রিকার মাধ্যমেই জেনেছি, অর্থাৎ সরকার ঠিক পথেই এগিয়ে চলেছে। পাশাপাশি আমাদের জোর দিতে হবে দেশে উদ্ভাবিত ভ্যাকসিন গবেষণাকে এগিয়ে নেওয়ার বিষয়েও। গ্লোব বায়োটেক কোভিডের যে mRNA ভ্যাকসিনটি উদ্ভাবন করেছে সরকার এই উদ্ভাবনটিকে বেঞ্চ থেকে বেড সাইডে অর্থাৎ ল্যাবরেটরি থেকে মানুষের শরীরে দ্রুত প্রয়োগ উপযোগী করায় সহযোগিতার হাত বাড়াতে পারেন। সম্প্রতি মিডিয়ায় কোভিডের একটি নেজাল ভ্যাকসিন ট্রায়ালের কথাও এসেছে, এটিও সরকারের পৃষ্ঠপোষকতায় থাকবে বলে প্রত্যাশা সবার। মূলত আজ আমরা টানেলের শেষে যে আলোর রেখা দেখতে পাচ্ছি তা যেন এই বছরের শুরুর মতো আবারও হঠাৎই মিলিয়ে না যায়। আগামী বছরটা যাতে শুধুই আলোয় আলো উদ্ভাসিত থাকে বাংলাদেশের, অর্থাৎ মেড ইন বাংলাদেশ বাই বাংলাদেশ ফর বাংলাদেশ দিয়ে, সে আমরা এখন এই প্রত্যাশায় দিন। ওকে গাইস, ইয়ে থা আজকা ভিডিও। তো জি কংগ্রেচুলেশনস অর মেড ইন বাংলাদেশ জো মেডিসিন হ্যায় ওয়ো নেইম ভাই।
बिल्कुल पूरे देश के लिए एक गर्व की बात है, फखर की बात है बांग्लादेश के लिए, और चाइना की सिनोफार्म और बांग्लादेश की इंसेप्टा, तो ये दोनों ताउन के साथ जो है और बांग्लादेश में इसको फुल एंड फिनिश किया जाएगा और फिर पूरे वर्ल्ड में जो है ये एक्सपोर्ट भी इसकी होगी, तो बहुत अच्छी बात है। और नई भाई की तरफ चलते हैं, नई भाई कैसे देख रहे हैं इसको? ये सजाद भाई बहुत प्राउड की बात है कि कैनेडा, यूएसए और इंडिया, चाइना के बाद बांग्लादेश ने जो अपनी वैक्सीन तैयार करी है, ये बांग्लादेशी भाइयों के लिए, बांग्लादेश में जो रहते हैं उनके लिए बहुत प्राउड की बात है। और जिस तरह से कोविड की वजह से हमारे अपने प्यारे हमसे जुदा हुए, बहुत नुकसान हुआ है और अभी भी लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं। पाकिस्तान में बहुत से लोग ऐसे हैं यार इसके कोई साइड इफेक्ट है। एक चीज इधर बहुत है पाकिस्तान में, अगर बात करें तो लोगों का माइंड ऐसा बना दिया गया है यार कि मतलब मीडिया ने किया ना, मीडिया ने, सोशल मीडिया के ऊपर हुआ है और लोगों के माइंड में ये भर दिया गया है जी आप वैक्सीन लगाओगे 2 साल के बाद जो है वो बंदा मर जाएगा। बिल्कुल ये मतलब कितनी गलत थिंकिंग बंदे के एक दिमाग में यार। हमारा ईमान है कि मौत तो बरहक है, वो आनी है लेकिन अगर 2 साल बाद जो जितने भी वैक्सीन लगा रहे हैं फिर दुनिया तो खाली हो जाएगी सारी है, तो ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं है यार। कुछ मेडिसिन हैं साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन उन लोगों को जिनको कोई पहले से बीमारी हो, कोई डिजीज हो ऐसी, तो उस वजह से हो सकता है, लेकिन अगर बंदा सेहतमंद है माशाल्लाह ठीक है तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और अगर बात करें इधर बांग्लादेश की हम नहीं भाई वैक्सीन की, तो कम अज कम वो लोग जो यकीन नहीं करते यार ये अमेरिकन वैक्सीन है हमने नहीं लगानी, बहुत लोग कहते हैं कनाडा की है, हाँ कनाडा की देश की लगवाएंगे, ये हमने नहीं लगवानी। और बांग्लादेश में जब बनी होगी तो कम से कम लोग ये तो ट्रस्ट करेंगे जो लोकल लोग हैं वहाँ के कि यार मेड इन बांग्लादेश है, तो ट्रस्ट किया जा सकता है उसके ऊपर अपने कंट्री की बनी हुई है 100%। तो ये बहुत अच्छी बात है। और सबसे बड़ी बात ये है कि यार ये मेड इन बांग्लादेश जो वैक्सीन है ये कितने लोगों की, आप ये देखेंगे पूरी दुनिया में सबसे बड़ा मसला जो इस वक्त है वो कोविड का है, कोविड-19 का, जिसकी वजह से बिजनेस रुक गए, हर चीज रुक गई। सबसे बड़ी बात जो सबसे कीमती सासा होता है वो जान होती है, ठीक है, और कितने प्यारे लोगों के इस बीमारी की वजह से चले गए हैं, वो जिनके गए हैं उनको पता है कि कितने मुश्किल हालात हो जाएंगे नहीं भाई उनके लिए, बिल्कुल ऐसे। और ये वैक्सीन कितने लोगों की जान बचाएगी ये मेरे ख्याल में तो एक सदका जारिया भी होगा यार, बिल्कुल ऐसे, और साथ साथ एक्सपोर्ट भी होगी। और सबसे बड़ी प्राउड की बात है कि बांग्लादेश इस फील्ड में भी कामयाब हुआ है और बांग्लादेश की अब मेड इन बांग्लादेश ये वैक्सीन जो है पूरे देश में तो लगेगी लेकिन बैरूने कंट्री जो फॉरेन कंट्रीज हैं वहाँ पर भी एक्सपोर्ट होगी, तो बहुत बड़ी कामयाबी है यार बांग्लादेश की। आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में, कमेंट बिलो कमेंट कीजिएगा और हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, रखें बहुत सारा ख्याल, अल्लाह पाक आप सबको, आपके जितने भी लोग हमें देख रहे हैं सबका हामी और नासर हो। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। शुक्र था।